दृष्टि के चाचू दृष्टि को परेशान कर रहे हैं और वो हंस भी रही है, उसे इसी समय मज़ा आता है। दृष्टि आप जान हो अरे माने हो। पहले मेरी भाभी पतली थी, ससुराल में आने के बाद कुछ ज़्यादा ही खाने लगी तो मोटी हो गई। गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। कैसे हो आप सब? उम्मीद करते अच्छे होंगे। सो अभी इनका टाइम हो गया ऑफिस जाने का। ये रेडी हो चुके हैं, ये रेडी हो रही, इनका सब कुछ तैयार कर दिया है, लंच वगैरह सब कुछ, बैग इनका तैयार है। अभी थोड़ी देर में ऑफिस के लिए निकलेंगे। ये जा रहे हैं ऑफिस, तैयार वैयार हो गए। परेशान कर दिया। मेरा फोन चलो। हाँ बाय। सुबह सुबह दृष्टि का होगा मालिश। मालिश तो हो चुका है। ये देखो क्या कर रही है, खा रही है कैसे। क्यों? आज मम्मी जी दृष्टि को नेबुलाइजर दिला रहे हैं, स्टीम। और इधर ये कॉफ़ी हॉर्लिक्स बना के दिया है। आज मम्मी जी ने हॉर्लिक्स बना के दिया है अपनी बेटी रानी को। भाभी को तो आता ही नहीं है। मेरे को घर में मेरे अलावा किसी को नहीं आता। तो मम्मी डेली अब वहाँ नहीं बने हुए कब बना के देती है। ये ऐसे करके हटाती है, दोनों हाथ से हटा दीजिए। ये देखो आज इधर मौसम बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। ठंडा है थोड़ा बहुत, पर धूप तो चंडाल निकला हुआ है। ये कॉफ़ी है जो मम्मी के लिए है, मम्मी के लिए बना है। मम्मी कॉफ़ी जल्दी पी लीजिए इसी के लिए। इनको देखिए, ये आजकल इसमें रहती है, टीवी में नहीं रहती है। नहीं, दृष्टि के बुआ जा रही है कॉलेज। बाय बाय बाय। ये पार्सल आया है, हमने ऑर्डर किया है। मुझे नहीं पता इसमें क्या है, मैं देख के इन्होंने ऑर्डर किया है। और ये मेरा वाला पार्सल नहीं है, ये बेबी ने ऑर्डर किया है। उनके पास शूज़ नहीं है, उन्होंने शूज़ ऑर्डर किया है क्योंकि उन्हें जब ऑफिस के लिए जाना होता है तो कल ये पहनने के लिए ये इनका शूज़ आया। ये शूज़ बहुत अच्छा है। इस शूज़ से कोई मार खाएगा तो कैसे? अब फिर नया शूज़ से। अभी दृष्टि को सुलाने की कोशिश कर रही हूँ, सो ही नहीं रही है। उसको गाना सुना के मेरा आप से सब काम हो रहा है, मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा। दृष्टि के चाचू दृष्टि को परेशान कर रहे हैं और वो हंस भी रही है, उसे इसी समय मज़ा आता है। ये देखिए दृष्टि, ये अभी कहीं जा रहे हैं। इधर मेरी मम्मी जी अपने माई के बात कर रही हैं और ये मैं बुआ का नाश्ता लेके खड़ी हूँ, बट ले ही नहीं रहे। देखो मैंने दृष्टि अभी सो रही है, फीड किया है। अभी मैंने दृष्टि का नेल कट किया, बहुत बड़ी बड़ी नेल्स हो गई दृष्टि का, काफ़ी ज़्यादा। और इधर मेरी बाबू मैगी, ये मेरे लिए और ये अपने बाबू के लिए मेरे लिए बना के लाई हैं। हमारी दृष्टि नींद में पता नहीं क्या देख रही है, अपने नए नए बेड पे सो रही है। क्या देख रहे बिट्टू, क्या देख रहा है?
मैंने पूरा घर फैला रखा है, बहुत हद तक मैंने समेट लिया, ऐसा कुछ हाल है घर का। अभी दृष्टि खेल रही है अपने मन में कुछ ऐसा। दृष्टि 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 मैं दृष्टि को नेबुलाइज़र मतलब दे रही थी, लाइक स्टीम, तो ये सो गई है गहरी नींद में। आज मैं आप लोग को दिखाती हूँ मेरी भाभी फ्री टाइम पे क्या करती है। ये देखिए, उनको कुछ काम नहीं रहता, सब लेके बैठ जाती हैं। 4 बजे से लगी हैं, अभी बज रहा है 8, मतलब अभी तक ये लगी पड़ी हुई हैं इसमें। सो सैड। ये जा रही हैं दिल्ली में ये सब बेचने के लिए, 10 का 1 10 का 2 दिल्ली जा रही हैं, सब ले जाने रही है, राइट भाभी, बेचने के लिए। इसमें से वो पहनती 10 भी नहीं है, 10 क्या 5 3 भी नहीं। आज आई थिंक फर्स्ट टाइम उन्होंने कुछ ढंग का पहना भी, बट ये सब है उनका, इसमें जो पहनती कुछ नहीं है। ऐसे भी मोटी हो गई हैं अब तो, ये इनको आएगा भी नहीं वैसे, राइट भाभी। ऐसा नहीं है, सारे लड़की आते हैं। पहले मेरी भाभी पतली थी, ससुराल में आने के बाद कुछ ज़्यादा ही खाने लगी तो मोटी हो गई। ये है मेरे हाथ के कड़े जो मैंने रखे हुए हैं, पहनती नहीं हूँ, ये बात तो सच है, पर ये सब हैं। बहुत सारे निकाल दिए मैंने, बहुत सारे मैंने फेंके हुए, इतने सारे, ये सब डब्बे में भरा हुआ था। यहाँ दृष्टि को दीदा इसने ये नेबुलाइज़र दिला रही, स्टीम, ये मशीन, और ये देखिए बाबू परेशान कर दिया आज। अभी मैंने सब कुछ अपना जो घर का काम था, नॉट घर का काम था, तो वो मैंने ख़त्म किया। मैंने आज ये पहना शंखा पोला, ऊपर से हम लोग का जो लाख होता है, लहठी हम लोगों में बोला जाता है, तो मैंने वो पहना। पर आज तो ये आ ही नहीं रहे, आज ये अपने भैया के घर पे गए, इनके भैया हैं तो यहीं पे रहते हैं, तो उनके घर गए। दृष्टि कर रही है अपनी बुआ को परेशान, पर बुआ इससे ज़्यादा परेशान करते हैं। देखिए कभी कभी तो दृष्टि करती है सही से। माता श्री शर्माओ मत, माता श्री खोलो। मम्मा जब जब आती है उस गाड़ी से कुछ ना कुछ भंगार जरूर लेके आती है। आज 2 झोले भंगार लेके आई है मेरी माँ। इधर से झोला ले जाती है खाली और उधर से भंगार भर के लेके आती है। हमारा नाश्ता आ गया है, इस ब्लॉग के साथ साथ हम नाश्ता भी करेंगे। मम्मी जी लेके आई हैं। मम्मी नहीं, मेरा मत लो, मत लो। ये हमारा बड़ा पाव, बिट्टू तो खाएगी नहीं, मैं खाऊंगी। आज मेरे पतिदेव तो है नहीं, तो खाना खाने की टेंशन नहीं है, आज मुझे तो भूख ही नहीं है। और मम्मी जी के लिए जो है तो वो रोटी है, दूध है, तो वो खाएंगे। मैं और बाबू खाए हैं बाहर का खाना, बाबू ने खाया मंचूरियन, मैंने खाया बड़ा पाव। और बउआ का रहे तो बउआ का आज अपने दोस्त के यहाँ पे खाना था, तो वो खाना खा के आए हैं, तो उन्होंने बाहर का खाना खाया है। और बच्ची मम्मी जी तो अपना दूध रोटी खाएंगे। अब पतिदेव अपने भैया के यहाँ मज़े कर रहे हैं जी, तो हम तो यहाँ पे तो कुछ भी खा सकते हैं। इधर मैं दूध बॉईल कर रही हूँ, मम्मी जी दूध में और रोटी खाएंगे। ये दिया बाती दृष्टि, दिया बाती दृष्टि। सो आप लोगों ने देखा कि आज हमने पूरे दिन क्या क्या किया। तो अभी के लिए बाय बाय, हम मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए गुड नाइट। कमेंट शेयर लाइक करना मत भूलिए, और जो नए आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट एंड थैंक यू।